नमस्कार, Rare.com में आपका स्वागत है। अगर आप कफ से परेशान हैं, तो आप ये उपाय ज़रूर करके देखिए। आपको 2 दिन में आराम मिल जाएगा। आपको बस आधा नींबू 1 गिलास गुनगुने पानी में निचोड़ के लेना है और उसमें आपको 2 बड़े चम्मच शहद मिलाकर लेना है और इसे सुबह सुबह खाली पेट लेना है और उसके बाद आधा घंटा आपको कुछ भी नहीं लेना है। तो इस तरह से आप बस ये 2 दिन आप उपाय कर लीजिए और आपकी खांसी गायब हो जाएगी। अगर बच्चे हैं तो बच्चों को हाफ क्वांटिटी में आप ये दीजिए। इससे हाफ क्वांटिटी में आप लेमन और 1 चम्मच शहद का आप यूज कीजिए, तो जल्द से जल्द आराम मिल जाएगा। मैं ये नुस्खा हमेशा अपनाती हूँ। जब भी खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है तो मैं ये कर लेती हूँ और खांसी गायब हो जाती है। तो आप भी ये उपाय जरूर कीजिए और इसके 100% आपको रिजल्ट मिल जाएंगे। नींबू में शक्तिशाली एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं। नींबू विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत होता है। नींबू इन्फेक्शन को दूर करने का भी काम करता है। इस वजह से नींबू का उपयोग आप कई तरह से कफ को दूर करने में कर सकते हैं। ये गले को राहत देने का काम करता है। शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो खांसी उत्पन्न करने वाले बैक्टीरिया से निजात दिलाते हैं। इसमें पोटेशियम, मैंगनीज, फास्फोरस और कॉपर भी शामिल होता है। शरीर को सामान्य और स्वस्थ करने के लिए इन खनिजों की आवश्यकता होती है। शहद आप अच्छी क्वालिटी का ही इस्तेमाल कीजिए। अगर नेचुरल आपको शहद मिलता है तो आप उसी का यूज़ कीजिए। अगर आपको ऑर्गेनिक शहद मिलता है तो आप उसका भी टेस्ट कर सकते हैं घर में ही कि वो प्योर है कि नहीं। तो मैं आपको एक सिंपल मेथड बताती हूँ जिससे आप टेस्ट करके ले सकते हैं। तो बस आप एक प्लेट में थोड़ा सा पानी लीजिए और उसमें आप थोड़ा सा आप शहद डाल दीजिए। अगर प्योर हनी है तो वो बीच में ऐसे ही बैठ जाएगा, नहीं तो वो पानी में मिक्स हो जाएगा। एक मेथड हो गया। अभी आपको बस इसे धीरे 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 आपको इसको इस तरह से आपको हिलाना है और इसमें अगर हनी कोम तैयार हो गया तो ये प्योर हनी है। देखिए इसमें हो रहा है हनी कोम तैयार, आप देख सकते हैं। देखिए हमें अभी साफ दिखाई दे रहा है ये हनीकॉम। देखिए ये हनीकॉम स्ट्रक्चर बन गया है इसमें, तो ये हमारा प्योर हनी है। देखिए, तो मिलते हैं बहुत ही जल्द एक और ऐसी ही वीडियो लेकर। आप हमेशा खुश रहिए, हेल्दी रहिए।